फ्रेंड्स, तो आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल शर्मा ट्यूबर में। तो आज की इस वीडियो में हम फ्रेंड्स आपको बताने जा रहे हैं आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे बनाएं, वो भी मोबाइल से। फ्रेंड्स बहुत ही आसान तरीका है। चलिए फ्रेंड्स तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, उसके साथ वाले बेल को भी प्रेस कीजिए, जिससे क्या होगा हमारी नई से नई वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुँच सकेगी। उसके लिए हमें एक एप्लीकेशन की ज़रूरत है। प्ले स्टोर में जाकर यहाँ माई नेम रिंगटोन मेकर पे क्लिक किया। अगर आपको ये नहीं मिले हमेशा की तरह लिंक डिस्क्रिप्शन पे है। हम यहाँ से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। हमने क्या करना है, हमने यहाँ क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस, फिर यहाँ से भी हमने करना है क्लिक। क्लिक किया, प्लीज़ वेट के बाद हमारे सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अभी 2 मिनट रुकिए। ये हमारे सामने ऐड है। ऐड को हम करेंगे क्लोज। यहाँ हम नाम लिखेंगे टिंकू, आपका फोन आया है। ऐसा करके हमने यहाँ किया सेव, आपको दिख रही है। सेव करने के बाद रिंगटोन का नाम दीजिए, हम टिंकू ही देंगे। फिर सेव, ओके करने के बाद ऐड को हम करेंगे क्लिक। फिर यहाँ हमने बैक आना है और बैक ऐड को किया क्लिक। हम माई रिंगटोन आपको ये सेव्ड रिंगटोन ऐड, हम आपको अपनी रिंगटोन सुनाएंगे। ओके फ्रेंड्स, देखिए सुनिए। आई एम सॉरी, आपने हमारी रिंगटोन सुनी, बहुत ही अच्छी रिंगटोन हमारी बन चुकी है। ऐसे ही आप कोई भी नाम लगा सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो अगर आपको टैग से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। ओके फ्रेंड्स, तो आज के लिए इतना ही कुछ। और फ्रेंड्स एक बार और, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, उसके साथ वाले बेल को भी प्रेस कीजिए।